प्रिंस जी ने आपके लिए एक प्यार भरी शायरी लिखा है। मेरी जान ज़रा ध्यान से सुनिएगा। मेरी जान उदास नहीं होना, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। सामने ना सही लेकिन आपके आसपास हूँ। मेरी जान पलकों को जब भी बंद करके अपने दिल में देखोगी तो मैं तुम्हारे सामने ही नज़र आऊँगा, सामने ही नज़र आऊँगा। मेरी जान बहुत याद आती है लेकिन तुम्हारी, हाँ हाँ बहुत याद आती है, बता नहीं सकते हैं तुमको। आई लव यू मेरी जान, आई लव यू टू।